ये वो टाइपराइटर है जिस पे पहली तकसीम हिंद की करारदाद इसी पे टाइप हुई। राष्ट्रपति साहब को टाइपराइटर किसी हिंदू सहाफ़ी ने दिया तोहफे में, तो फिर मैंने जाकर कॉलेज वालों को समाजत करके कहा कि आप इसको कबाड़ खाने में क्यों रख रहे हो। आपा तो मर गए, मुझे तो मरकज़ी गवर्नमेंट इसको ले और इसको म्यूज़ियम में रखे। हमारा कोई मुतालबा नहीं है सवाए इसके कि मैं हर साल 1 रुपया सरकार इनायत करेगी उसके ऑनरेरिया। राष्ट्रपति ने अपने बायोग्राफी जो दिखाई है उसमें उन्होंने जिक्र किया है कि सिंध ज़मींदार अखबार निकाली थी, छोटी अखबार थी, मुसलमान कमज़ोर थे, तो राष्ट्रपति साहब को टाइपराइटर किसी हिंदू सहाफ़ी ने दिया तोहफे में, जिसका नाम भी किताब में दिया हुआ है। सन 1935 उनको दिया था। तो फिर राष्ट्रपति ये कहता था अबू को मैंने ख़रीदी नहीं थी, मुझे भी तोहफे में मिली थी, तो मैं भी आपको तोहफे में दे रहा हूँ क्योंकि मैंने ख़रीदी नहीं थी। उस वक्त बहुत महंगा होता था टाइपराइटर, और मुसलमानों के पास टाइपराइटर किसी के पास भी नहीं था, हिंदुओं के पास था। तो ये टाइपराइटर 1935 में भी बहुत महंगा था। ये अंग्रेज गवर्नर के पास होता था, हर एक के पास नहीं, हाथ से लिखते थे। है तो टाइपराइटर, लेकिन ये तारीखी टाइपराइटर है। ये वो टाइपराइटर है जिस पे पहली तकसीम हिंद की करारदाद 12 अक्टूबर 1938 सिंध मुस्लिम लीग काउंसिल सेशन ऑल इंडिया का एक परतो थी, कायद-ए-आज़म की सदारत में रामबाग, जैसे आरामबाग कहते हैं, वहाँ शेख अब्दुल मजीद सिंधी ने करारदाद तकसीम पेश की और जो पास हुई। था तो ऑल इंडिया का, लेकिन नाम था सिंध मुस्लिम लीग काउंसिल सेशन। ऑल इंडिया इसलिए कि ऑल इंडिया के सारे लोग मौजूद थे। बंगाल का ख्वाजा नाज़िमुद्दीन वज़ीर आला, आसाम का सर सईदुल्लाह, सरदार रिश्तर, लियाकत अली, सब थे। ये टेक्निकलिटी थी कोई। चूँकि टाइपराइटर पीर अली मोहम्मद राशिदी साहब का था, हर वक्त साथ रखते थे। इसी टाइपराइटर पे पीर अली मोहम्मद राशिदी कॉन्फ्रेंस के सेक्रेटरी थे, जिन्होंने टाइप किया अपने इस टाइपराइटर पे। फिर इसी टाइपराइटर पे राशिदी साहब ने और अब्दुल्ला हारून ने मिलके ये काफ़ी काम किया, और राशिदी साहब ने सन 40 की करारदाद इसी पे टाइप हुई और कायद-ए-आज़म को पेश की गई, जिन्होंने लियाकत के हवाले की 26 फरवरी को। तो ये वो तारीखी टाइपराइटर। फिर सन 43 से करारदाद सिंध असेंबली की, वो 3 मार्च 1943 में पास हुई। इसी टाइपराइटर पे पीर अली मोहम्मद राशिदी ने वो टाइप की। राशिदी साहब फॉरेन अफेयर्स कमेटी के सेक्रेटरी भी थे, जो कायद-ए-आज़म ने बनाई थी फॉरेन अफेयर्स। अब्दुल्ला हारून सदर थे, राशिदी जनरल सेक्रेटरी। तो जो भी फॉरेन अफेयर्स से काम था, सारी करस्पॉन्डेंस इसी पे हुई, जिसमें लिस्ट है किताबों में, बड़े बड़े लीडर और भी थे। राशिदी साहब बहुत ही जीनियस और ब्रिलियंट आदमी थे। वो अंग्रेज़ी, फ़ारसी, उर्दू, सिंधी के मास्टर थे, अथॉरिटी थे, हालांकि तालीम उनकी रिवायती नहीं थी। फिर मेरे वालिद अब्दुल करीम चन्ना मैजिस्ट्रेट को, मुख्तार कार को राशिदी साहब ने तोहफे में 53 में दी मेरे सामने। मैं छोटा बच्चा था। सरकारी बंगला, गार्डन इस अली भाई ऑडिटोरियम के पीछे। फिर अबू के पास था सन 60 तक। अबू ने इस्लामा कॉलेज को दिया, 50 साल वहाँ रहा, मैं पढ़ता था। प्रिंसिपल करा था कि प्राइवेट कॉलेज है, मदद करो, तो हमने ये टाइपराइटर उनको दिया। फिर गवर्नमेंट ने 66 में ले लिया, तो फिर मैंने जाकर कॉलेज वालों को भी मिलत समाजत करके कहा कि जब गवर्नमेंट कॉलेज हो गया, आप इसको कबाड़ खाने में क्यों रख रहे हो। आपा तो मर गए, मुझे तो मैंने लिखवाया प्रिंसिपल से कानूनी तौर पर मैं टाइपराइटर। 5-6 साल से हम लगे हुए हैं। पहले इंटरव्यू भी हुआ, अखबारों में भी दिया कि भाई सिंध गवर्नमेंट ले या मरकज़ ले, कोई तो ले, लेकिन सिंध का मामला नहीं है, ये सूबे का, ये पूरे मुल्क का मामला है। तो मेरी ख्वाहिश है कि मरकज़ी गवर्नमेंट इसको ले और उसको म्यूज़ियम में रखे। हमारा कोई मुतालबा नहीं है सवाए इसके कि मेरे वालिद का नाम होगा कॉर्नर में अब्दुल करीम चन्ना, और पीर राशिदी साहब का तस्वीर होगी कि उनका था। और हमें एक मुतालबा है कि मैं हर साल 1 रुपया सरकार इनायत करेगी उसके ऑनरेरिया, ताकि मेरे बेटे अब्बास और मेरे पोते एक हिस्ट्री के रिकॉर्ड में बिल्कुल असली हालत में मौजूद है। सवा एक चीज़ के, वो बड़ी अहम है, वो कीबोर्ड है। सन 1959 में जब अबू वहाँ थे सखर में, जो मुख्तार कार, तो मेरे भाई मुश्ताक, बड़े भाई शहीद, वो इस पर टाइप करते थे। तो उन्हें दाखिला लिया था इंस्टीट्यूट में, तो टाइप थोड़ा ख़राब हो गया। तो चूँकि उस वक्त हम तारीख़ी तौर नहीं संभाल पा रहे थे, तो कीबोर्ड चेंज किया गया ताकि वो टाइप कर सके। तो जो कीबोर्ड है ये सखर में 1959 में चेंज हुआ, तो ये फ़र्क पड़ गया। मेन टाइपराइटर तो मौजूद है, कीबोर्ड चेंज हुआ, जो नहीं होना चाहिए था। हर आज़ाद कौम अपने तारीख़ी वर्से को संभालना ज़रूरी समझते हैं। अगर वर्से को नहीं संभाल रही तो फिर कौम आज़ाद नहीं है।